गांव के चौक के दिल में रामू अपने ढोल पर एक जीवंत ताल बजाता है। टिंकू का ऊर्जावान नृत्य बच्चों को मोहित कर लेता है। उनकी हंसी चौक में गूंजती है। रामू की आवाज गर्व से गूंजती है, देखो बच्चों, टिंकू कितना अच्छा नाचता है। एक प्राचीन वृक्ष की विशाल शाखाओं के नीचे रामू और टिंकू शाम ढलते ही आराम पाते हैं। रामू रोटी और केले का एक विनम्र भोजन साझा करता है। यह टिंकू को उसकी पहली पेशकश है, आभार और साथ का एक मौन आदान प्रदान। टिंकू, आज हमने बहुत मेहनत की है ना? रामू पूछता है। उसकी आवाज शाम की हवा के खिलाफ धीमी है, क्योंकि टिंकू सहमति में सिर हिलाता है। बारिश की बौछारें रामू और टिंकू पर पड़ रही हैं, जो कीचड़ से भरी गांव की सड़क पर चल रहे हैं। उनके आंकड़े धूसर आकाश के खिलाफ सिलहूट हैं। उनके भीगे कपड़ों से पानी की धाराएं बहती हैं, जो उनकी खोई हुई कमाई की एक स्पष्ट याद दिलाती हैं। रामू की आवाज बारिश में गूंजती है, दृढ़ संकल्प से भरी। टिंकू, कड़ी मेहनत से कमाया गया भोजन कभी कम नहीं होता। हम कल फिर कोशिश करेंगे। उज्ज्वल सूर्य के नीचे एक खुश बच्चा हरे भरे अमरूद के पेड़ों के पास खेलता है, जिनकी पत्तियां प्रकाश में झिलमिलाती हैं। अवरोध रहित आनंद के साथ वह एक पके हुए अमरूद को तोड़ता है, जिसकी त्वचा गर्मजोशी से चमक रही है, अंदर मिठास का वादा। यह अमरूद कितना मीठा है, यह मेरा पसंदीदा है, वह चिल्लाता है। उसकी आवाज शुद्ध आनंद से भरी हुई है, क्योंकि पक्षी सहमति में चहचहाते हैं। एक बच्चा अमरूद के पेड़ के पास जाता है। आशा उसके चेहरे को हर उत्सुक कदम के साथ रोशन करती है। उसका भाव बिखर जाता है, क्योंकि वह बंजर शाखाओं को देखता है, जीवंत हरा। अब एक उपहासपूर्ण शून्यता है। यहां क्या हुआ? सारे अमरूद कहां गए? निराशा उस पर छा जाती है, क्योंकि वह बंजर धरती को देखता है। उसकी आखिरी उम्मीद बंजर जमीन से बुझ गई। एक बच्चा गोरिल्ला के घर के धुंधले अंदरूनी हिस्से में झांकता है। उसके चेहरे पर आशंका और जिज्ञासा का मिश्रण अंकित है। वह मंत्रमुग्ध होकर देखता है, जैसे विशाल गोरिल्ला एक छोटे गोरिल्ला को प्यार से अमरूद का एक टुकड़ा खिलाता है। बाढ़ को समझते हुए बच्चे की आंखों में आंसू भर आते हैं, जैसे वह फुसफुसाता है, ओ, अब मैं समझा। वह बस अपने बच्चे की देखभाल कर रहा था।